जब कोई बिल्ली बार बार आपके दरवाजे के पास आकर बैठ जाए या आपके घर में आ जाए तो समझ जाइए कुछ खास होने वाला है। बिल्ली सिर्फ उन्हीं घरों की तरफ आती है जहाँ सुकून और मोहब्बत की खुशबू होती है। यानी अगर बिल्ली बार बार आ रही है तो मुमकिन है कि आपके घर में रहमत का इशारा हो। इस्लाम में भी बिल्ली को न सिर्फ पाक जानवर माना गया है बल्कि उसे रहम दिली और बरकत की निशानी भी कहा गया है। बिल्लियां रूहानी मखलूक को महसूस कर सकती हैं। बिल्ली की आंखें ऐसे स्पेक्ट्रम में देख सकती हैं जो इंसान नहीं देख सकता। कई इस्लामी रिवायतों में जिक्र है कि बिल्ली जिन्नात को देख सकती है। तो जब कोई बिल्ली बार बार किसी घर के दरवाजे पर आती है तो वो उस घर के आसपास की नेगेटिव एनर्जी को भगाने आती है। ये भी माना जाता है कि बिल्ली रिज्क और बरकत की निशानी होती है। इसलिए बुजुर्ग कहा करते थे, जिस घर में बिल्ली खुद आ जाए वहाँ रिज्क अपने आप आने लगता है। अगर हम साइंटिफिक तौर पर देखें तो बिल्ली अक्सर उन्हीं घरों की